भाई आज भी ट्रेन में टॉयलेट ना होता यदि इस आदमी ने कुछ ऐसा ना किया होता। देखो 1853 में जब इंडिया की पहली ट्रेन मुंबई से थाने के बीच चली थी ना, तो उसका डिस्टेंस सिर्फ 34 किलोमीटर का था और इसीलिए अंग्रेजों ने सोचा कि ट्रेन में टॉयलेट की कोई जरूरत ही नहीं है। लेकिन जैसे जैसे ट्रेन का सफर लंबा होने लगा वैसे वैसे यात्रियों की परेशानी बढ़ने लगी और फिर आया 1909। बंगाल के ओखिल चंद्र सिंह ट्रेन में सफर कर रहे थे। अचानक उन्हें टॉयलेट जाना पड़ा और ट्रेन एक स्टेशन पर रुकी तो वो जल्दी से नीचे उतर गए, लेकिन तभी ट्रेन चल पड़ी और भाई साहब हाथ में लोटा लेकर ट्रेन के पीछे भागते रह गए और इस घटना से उसे बहुत एम्बेरेसिंग फील हुआ। इसके बाद उन्होंने रेलवे अधिकारी को एक टूटी फूटी अंग्रेजी में कंप्लेंट लिखा। शुरुआत में तो उसकी चिट्ठी को पढ़कर लोग हंसे, लेकिन उसमें जो मुद्दे लिखे गए थे वो एक बिल्कुल रियल था और धीरे धीरे रेलवे ने इस प्रॉब्लम को सीरियसली लिया और जो लॉन्ग डिस्टेंस की रेलवे थी उसमें टॉयलेट इंस्टॉल करवाई गई। अब सोचो अगर उस दिन ये कंप्लेंट कभी लिखा ही नहीं गया होता तो शायद आज हमारा ट्रेन का सफर कैसा होता।